بسم اللہ الرحمن الرحیم. نحمده على رسوله الكريم السلام عليكم प्यारे दोस्तों मेंफ़े चैनल में आपको खुश आमदी मेरा नाम मोहम्मद एहसानल सज्जाद है और सिलसिले नबी सल्लल्लाहु सल्ह वसल्लम की इस वीडियो में हम कबीले कुरैश की शाख बनु हारिस और बनु महारब और उनके मशाहिर के बारे में बात करेंगे दोस्तों जैसा कि मैंने कबीले कुरैश वाली वीडियो में आपको मुख्तसर तौर पर क्रैश की मुख्तलिफ शाखों के नाम बताए थे और अर्ज़ किया था कि इन शाखों पर इन शारी बारी, बारी तफसीला बात करेंगे ताकि मजबूत बुनियादों पर सीरत के वाक़ात की इब्तः कर सकें तो आज उसी सिलसिले को शुरू करते हुए सबसे पहले बनु हारिस बिन फहिर और बरु मुहारब बिन फहर से आगाज़ करते हैं दो हारिस और मुहारब दोनों फ़हर बिन मालिक के बेटे थे और इनका शुमार ज़वाहिर में होता है जो ज़ाहिर मक् यानी मक् के मुजाफ़ात में रहते थे बनु बनारस के मशाहर में मशहूर सहबी हज़रत अबू उबैदा इब्नजर रजील है, जिनका शुमार दीन इस्लाम के असाबिन साहबा में होता है और जिन्हें बारगाह रिसाल से इस अम्मत के अवीन के मुज्ज़ खिताब से नवाजा गया आप उन दस सबा में से एक हैं जिन्हें दुनिया में ही रसूल सल्ला वसल्लम ने जन्नत की बशारत सुनाई आपका असल नाम आमिर बिन अब्दुल्ला था लेकिन अपने दादा जराह की तरफ मंसूब किए जाते थे आप हज़रत अबू बकर सिद्दीक रजील्ला की दावत पर हल्के बगोश इस्लाम हुए दिनो इस्लाम के लिए आपने बेमिसाल खमात सर अंजाम दी जिनमें से अख्तसार के साथ चंद एक अर्ज़ करता हूँ गजव बदर में अपने वालद अब्दुल्ला बिन अलजराह को जो कुफार की तरफ से लड़ने आए थे अपने हाथों से कत्ल किया जिसके बाद शुरु मुजादला की ये आयत नाजिल हुई ولو كانوا ولو كانوا أو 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 जिसका तर्जुमा यह है जो लोग अल्लाह पर और रोजे क्यामत पर ईमान रखते हैं तुम तो उनको अल्लाह और उसके रसूल के दुश्मनों से दोस्ती करते हुए न पाओगे खवा वो उनके बाप या बेटे या भाई या खानदान ही के लोग हों दोस्तों, गज् अहद के मौके पर जब हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा मुबारक ज़ख्मी हो गया और जर्रा की दो कड़ियाँ आपको चुप गई और सख्त तकलीफ होने लगी तो हज़रत अबू बैदर रजील्ला ने दांतों से पकड़ उसे खींचा जिससे आपके दो दांत भी शहीद हो गए इसी तरह दीगर गजवात में भी दिलोजान से शरीक रहे नबी करीम सल्ला वसल्लम के विसाल के बाद खलीफा अव्वल हजरत अबू बकर सिद्दीक ताला रजील्ल्ल ने आपको शाम की तरफ भेजी जाने वाली तमाम इस्लामी अफवाज पर सपा सलार या सुप्रीम कमांडर नामज़द किया जंगे यरमूग समेत बहुत से फैसला कन मार के सर किए बिल आखिर अट्ठारह हिजरी में ताउन की मशहूर वबा में मुबतला हुए और अट्ठावन बरस की उम्र में ये तारीख सात शख्सियत अपने मालिक हकीकी से जा मिली इनके बारे में मशहूर है कि जब अमीरबरिनजरत उम्र फ़ारूक रजील् तन जख्मी हुए और सवाल पैदा हुआ कि आपके बाद खलीफा कौन होगा तो हजरत फारूक आजम रजी अल्ला ने इर्शाद फरमाया कि आज अगर अबू बैदा जिंदा होते तो मैं उन्हें खलीफा नामजद करता दो बनुहारिस के दीगर सहाबा में हजरत अयास बिन ग त है जो सुलह उदैबियत से पहले इस्लाम लाए शाम के मशहूर और कदीम शहर हलब और अलज़ीरा की फतूहत का सेहरा आप ही के सर हैं अबूबैदल जरा रजी अल्ला ने वफा के वक्त आपको शाम और अलज़ीरा का वाली मुकर किया फिर हजरतमर फ़ारूक रजी अल्ला ने भी इस इमारत को बरकरार रखा यहाँ तक कि सन बीस हिजरी में साठ साल की उम्र में आपने वफात पाई इसी तरह मशहूर ताबी और फाति अफ्रीका का लकब पाने वाले अकबा बिन नाफ़े रमतल का ताल्लुक भी बन हारिस बिन फहर से था जिन्होंने हजरत अमीर मुआविया मावी रजील तन के दौर में मिस्र के सहराओं को अबूर करके शुाली अफ्रीका फतह किया और अपने रास्ते में आने वाले मुख्तलिफ मकाम पर अस्करी चौकियाँ क़ायम की मगरब की सप्त में फतूहत करते करते ये उस वक्त तक की मालूम दुनिया के आखिरी कोने तक पहुँच गए जिसके बाद बहरे झुलमात या बहरे ओकी अनूस का ठाठे मारता हुआ समंदर सामने आ गया तो फ़र्ते जज्बात में अपना घोड़ा समुंदर में डाल दिया और अल्लाह तबारक व ताल से मुखातिब होते हुए पुकार उठे कि अल्लाह अगर ये समंदर मेरी राह में हायल न होता तो ज़मीन के आखिरी कोने तक तेरा नाम बुलंद करता चला जाता दोस्तों शायरे मशरक़्लामा इकबाल ने इसी तारीखी वाक़े को अपनी शहरा आफात नज्म शिकवा में कुछ इस तरह बयान किया है दश्त तो दश्त है दरिया भी न छोड़े हमने दश्त तो दश्त है दरिया भी न छोड़े हमने बहरे झुलवात में दौड़ा दिए घोड़े हमने दोस्तों हजरत उखबा बिन नाफ़े को मग़रब का फाते भी कहा जाता है याद रहे कि कर्न वस्ता में मग़रब या बिलादुल मगरब की असलाह मिस्र के पार के तमाम खत्े के लिए बोली जाती थी जो मौजूदा दौर में आज पाँच मुल्कों यानी लीबिया त्योनिस अलज़ायर माराकश और मुरितानिया में तकसीम है इस खत्ते की अक्सरियत बरबर कबाइल पर मुश्तम है जो यहाँ के असल और कदीम रिहायशी है ये खत् तीन सूबों या अकालीम पर मुश्तम था अलमरबलादना जो लीबिया त्यूनिस और मशरक़ी अलजायर पर मुश्तम था अलमरब अवसत जो अलजायर के शहर बिजाया से लेकर दरियाए मलोया तक था जबकि दरियाए मलोया से आखिर तक मुरितानिया समेत अलमरब अकसा कहलाता था इस खत के मग़रबी मुल्क मराकिश को आज भी अरब में अलमगरब कहा जाता है हजरत अखमा बिन अलैह ने मौजूदा त्यूनस में कैरवान शहर की बुनियाद रखी जो बिलाद मगरब में तामीर होने वाला पहला इस्लामी शहर और फनून का गढ़ था फकहा इस शहर को मक्का मदीना और अलकस के बाद रबायातलास यानी तीन का चौथा कहते थे बाद में इसी शहर को मरकज बनाकर अलज़ायर मराकश और उंदलस वगैरह की तरफ फतूहत की मुहमें चलाई गई शहर तामीर होने से पहले इस मकाम पर खौफनाक और घने जंगल थे जहाँ न सिर्फ दरिंदों की कसरत थी बल्कि मूजी और जहरीले हषरातलअर्ज़ की भी बहतात थी हजरतमा बिन नाफ़े ने लश्कर में मौजूद तमाम सहाबा को जमा फरमाया और जंगल तशरीफ ले गए और ब बुलंद ऐलान किया कि ए दरिंदों और मूजी जानवरों हम रसूल अल्लाह वसल्लम के सहाबा हैं और इस जगह आबाद होना चाहते हैं लिहाजा तुम सब यहाँ से निकल जाओ वरना इसके बाद हम तुम में से जिसे यहाँ देखेंगे कतल कर देंगे इस ऐलान में ऐसी तासीर थी कि सब दरिंदों और हषरातुलर्ज में हलचल मच गई और चश्मे फलक ने यह नजारा किया कि गौल दर गौल इस जंगल के जानवर अपने बच्चों समेत निकलने लगे और एक ऐसा अजीब हेबतनाक और तारीखी मंजर था जो इससे पहले कभी ना देखा गया जंगल खाली हो गया और शहर बसाया गया शहर के वस में हजरत उख़बा बिन नाफ़े ने एक जाम मस्जिद बनवाई जिसे आज भी जाम मस्जिद खैरवान या मस्जिद उख़बा बिन नाफ़े कहा जाता है जबकि अंग्रेज़ी में इसे ग्रेट मॉस्क ऑफ कैरवान कहते हैं ये किलाबा तारीखी मस्जिद शुमाली अफ्रीका की सबसे कदीम मस्जिद है और ख़ते में इस्लामी फ़न तमीर का अजीम शाहकार है अगरचे मस्जिद मतदद बार दोबारा तामीर करवाई गई और इसका ज़्यादातर हिस्सा नवी सदी ईस्वी से ताल्लुक रखता है लेकिन इसके बावजूद मस्जिद की इमारत दुनिया की कदीम तरीन मसाजिद और इमारतों में शुमार होती है मस्जिद का मम्बर इस्लामी दुनिया का कदीम तरीन मम्बर है जो इसी हालत में नवीं सदी ईस्वी से ताल्लुक़ रखता है जबकि मस्जिद का मीनार दुनिया का कदीम तरीन मीनार है जो ग्यारह सौ साल से इसी तरह कायम है दोस्तों तारीखे तारीख़ इस्लाम के ये अजीम तरीन फातह और जर्नेल सन तिरसठ हिजरी में मफतूह इलाक़ों से वापसी के सफर में अलजायर के शहर बिस्करा के नवाह में मकामी बरबर बागियों के हाथों शहीद हो गए जहाँ अब सैदी अकबा के नाम से एक छोटा सा शहर आबाद है जिसमें इनका मज़ार भी वाक़ है अफ्रीका और उन्दलस में इनकी नस्ल और खानदान का सिलसिला बाद में भी जारी रहा जो अलफहरी के नाम से मशहूर थे इनके पोते हबीब बिन अबी उबैदा अलफहरी भी बड़े बहादुर जनरल थे जो बाद में उंदलस की फतूहत में अफ्रीकी गवर्नर मूसा बिन नुसैर के साथ शरीक रहे दोस्तों अब मुख्तरा मैं बनू मुहारद का जिक्र करके वीडियो का अखता करूँगा बनु महारे की मशहूर शख्सियत हजरत जहाक बिन कैस रजी अल्लाह तन हैं, जिनका शुमार सिगार सहाबा में होता है आपने नबी करीम सलील वसलम से कई अहदीत सुनी और रिवायत की है पहले अमवी खलीफा हजरत अमीर मुआविया रजी अल्लाह तन के दौर में कोफा के गवर्नर और बाद में फ़ौज के सरबरा और दिमाश के गवर्नर रहे अगरचे बनुमैया के वफादार थे लेकिन मुआविया बिन यजीद की मौत के बाद अम्बियों के खिलाफ खड़े होने वाले हजरत अब्दुल्ला बिन जुबैर रजी अल्लाह तन के साथ हो गए और मरवान बिन हकम से बैत न होने पर दिमश के करीब मर्ज राहिद के मकाम पर मरवान की फौज से लड़ते हुए चौंसठ हिजरी में अपने साथियों समेत कत्ल कर दिए गए दोस्तों इसके साथ ही मैं आज की वीडियो का अखता करता हूँ उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आई होगी अगली वीडियो तक के लिए मैं आपसे इजाज़त चाहता हूँ السلام عليكم ورحمه الله وبركاته